ठीक है, कैस्ट्रोल का लिया था और उसके बाद मैंने खांसी का भी लिया। मुझे मैम देगी थी यहाँ पर, मैं नाम से नहीं जानता। कोलेस्ट्रॉल के लिए आपने क्या लिया? कार्डियोडॉग। यस कार्डियोडॉग, क्योंकि आप लोगों के नाम भी काफी हार्ड हैं। कार्डियोडॉग, पंचतुलसी। पंचतुलसी, ये मुझे पूरा प्रोडक्ट मैंने लिया था। कपडॉग भी लिया आपने? आपको प्रॉब्लम क्या होती थी? खांसी की? खांसी होती थी। आज मेरी खांसी मुझे 70% रिलैक्स है। 70% रिलैक्स है? 70% रिलैक्स है मुझे खांसी। तो मतलब आपको लगता है हमारे एसलीपीएस वेलनेस के प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं? बेस्ट है, तभी मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा, मेरी बात हुई, अभी मुझे पता नहीं था आप कौन से विभाग में हो, किस में हो। नहीं, हम तो एसलीपीएस वेलनेस करते हैं सर। बिल्कुल, शॉप पर आए तो मुझे तो तब पता चला ना कि आप इसमें हो। बिल्कुल सर। दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, देखिए ये हमारे सर, नाम क्या हुआ आपका? मेरा विनय बत्रा। विनय बत्रा जी हैं। इन्होंने हमारे प्रोडक्ट का इस्तेमाल करा और प्रोडक्ट का इस्तेमाल करके इनको जो खांसी की प्रॉब्लम थी और इनको कोलेस्ट्रॉल, इनका थोड़ा बैड कोलेस्ट्रॉल टाइप था, तो उसके लिए कार्डियोडॉग इस्तेमाल करके, पंचतुलसी इस्तेमाल करके आज 70% तक का इनको फायदा हुआ, ये बता रहे हैं। तो सर आपने कितना समय इसको इस्तेमाल करा होगा? मुझे अभी ज्यादा टाइम भी नहीं, 1 महीना हुआ बस। 1 महीना इस्तेमाल करके आपके सामने ये रिजल्ट है। दोस्तों मैं धन्यवाद करूंगा हमारे एसलीपीएस वेलनेस संस्था के एमडी मिस्टर संजीव कुमार जी का, जिन्होंने इतने जबरदस्त और बेहतरीन प्रोडक्ट बनाए हैं। मैं बहुत बहुत स्वागत करूंगा। धन्यवाद है सर आपका इस प्रकार का रिव्यू हमें देने के लिए। आपके माध्यम से ये बात लोगों तक पहुंचेगी। हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। थैंक यू।